चलता और करता है। ऑलराइट गाइस, सो आई एम बैक विद न्यू ब्लॉग। तो हम लोग दादर स्टेशन जाएंगे, वहां से आपको सिनेमैटिक शॉट्स बताएंगे। गाइस, जेब्रा क्रॉसिंग से चलना, रूल फॉलो करना, वन लाइफ है अभी। तो गाइस हम लोग शिवाजी पार्क अभी पहुँचेंगे अभी। ये देखो गाइस मेरा दोस्त विद इन 15 मिनट्स का रास्ता है दादर स्टेशन से, तो ऑटो करने की ज़रूरत नहीं है। गाइस पबजी खेलना कम कर दीजिए, नहीं तो आपकी हालत। किसी को भी पूछ लेंगे आ जाएंगे। क्षेत्र भूमि दादर चौपाटी, ये क्षेत्र भूमि है दादर चौपाटी, वो भी बता देंगे। सो गाइस दादर बीच पहुंच गए हम लोग। विद इन 15 या फिर 8 to 9 मिनट्स का रास्ता है यहाँ पे आने का। और अगर आपको ये जगह स्पॉट करना है तो ये स्तंभ ये दिख रहा है आपको, इसको स्पॉट करना पड़ेगा। ओके मैं तो नहीं हूँ इंसानों में, बिकता हूँ मैं तो इन दुकानों में। मैं तो नहीं हूँ इंसानों में, बिकता हूँ मैं तो इन दुकानों में। दुनिया बनाई मैंने हाथों से, मिट्टी से नहीं जज्बातों से। सो गाइस माय फ्रेंड लाइक टू शेयर सम थॉट्स विद यू गाइस। आप देख सकते हैं कैसा गणपति का सब विसर्जन हो रहा है। ऐसे गणपति क्या होता है। आप सब लोग से एक रिक्वेस्ट है कि आप आर्टिफिशियल पॉन्ड में ही अपना गणपति का विसर्जन कीजिए, ताकि ऐसा पोल्यूशन भी ना हो।